ऑस्कर, क्या हो गया? क्या हुआ उसका? क्या हुआ? इसके नीचे बॉल है क्या? मुझे लग रहा है इसके नीचे बॉल है। बॉल बता रहे हैं क्या हुआ? निकालो बॉल, निकालो। उसका बॉल है बेड के नीचे। निकालो। बहुत नीचे है क्या? निकालो बॉल, निकालो। फिर तो निकाले कर दिया। नहीं। मैं झुक नहीं सकती, निकाल देना। सच्ची में निकाल। ऑस्कर बॉल ही बता रहे हैं और कुछ नहीं। परेशान बॉल के लिए हो रहा है, पता है इतनी देर से लड़ रहा है। बॉल चाहिए कि इसको खेल के तो है बाहर से। अरे उसको चाहिए होगी अपने पास में। बैठेगा तो बॉल पकड़ के। हमारी बातें तो ध्यान से सुन रहा है ये। दे दे जिसको बॉल, दे पता दे है हम इसको। डिबेट कर रहे हैं दे दे। अच्छा ऑस्कर तो बैठ गया, बैठ। मैं ध्रुव को बोलती हूँ, बैठ। सिट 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 बेटा सिट। ध्रुव निकाल। देखो वेट कर रहा है वो। ऑस्कर को बॉल चाहिए और कुछ नहीं, इसलिए गुस्सा कर रहा था। ऑस्कर पक्का ना बेड के नीचे है? हाथ नहीं जा रहा भाई मेरा। अच्छा है, मतलब बेड के नीचे तभी। ऑस्कर सेठ। ऑस्कर इसका देख कितनी देर से वो बेड के नीचे से उसको बॉल ही लेनी थी, इसलिए गुस्सा आ रहा है उसको। ओहो हो, बॉल पकड़ ली। अब खुश? अब बैठ जाओ। अब मत तंग करना, बैठ जाओ ऑस्कर। ऑस्कर बैठ जाओ, अब खेल लो आराम से। अब मत तंग करना, बता दिया मैंने। बाप रे। खेलता रहे बॉल के साथ। अब मजा नहीं आ रहा ना, कोई साथ नहीं खेला तेरी बॉल को। अभी मैं खड़ी हो जाऊं तब तेरे को गुस्सा चढ़ जाएगा। देगा मुझे बॉल? देगा बॉल? दियो बॉल, दी। दे दे बॉल, दीजिए ना। बॉल दे दे ऑस्कर। शाबाश। ले आ बॉल, ले आ ऑस्कर। ले आ मेरे पास लेके आ जा। देते तो प्रॉब्लम होती है। अरे बॉल दे। दिए बॉल ऑस्कर। देती प्रॉब्लम होती है ना तेरे को बॉल। दे दे दे। बॉल बॉल और बॉल, बस। दे दे। अब नहीं, पीछे हो जा। क्या है? क्या है तुझे? ओह लग जाएगा मुझे। क्या किया ये? है क्या कर रहा है ऑस्कर तू? क्या कर रहा है बताऊं तुझे मैं? हम्म? बैठ जा, आराम से बैठ जा। पहले बैठ जा तब दूंगी बॉल। बैठ जा, बैठ जा। क्यों? हाथ क्यों मिलाना? अच्छा मतलब हाथ मिलाने से मैं बॉल दे दूंगी? है? दे दूंगी मैं तुझे हाथ मिलाने से बॉल? है? दे दूंगी? बता क्या बात है। चल चल पकड़ के दिखा दे अब। ले ले ले। ओह बच गया बेटे। कौन जीतेगा आज? आज ऑस्कर जीत गया। ऑस्कर ने एक बार और। मैं हार गई। अच्छा ऑस्कर देखते हैं अब कौन जीतेगा। सच्ची सच्ची वाली, ठीक है? मैं तेरे मुंह से डाल के निकालूंगी। ओके? देख ले, तेरे मुंह में डाल के निकाला है मैंने। बैठ जा, गुस्सा आने लग गया ना। बैठ जा, बैठ जा। हारने से गुस्सा ही आता है। बैठ जा, बैठ जा, फिर खेलूंगी। बैठ जा, बैठ जा। हाँ बात माना कर। अब इसको ना जल्दी गुस्सा आ जाएगा, देखिए जरा। इसको जीतना पसंद है भाई, हारना नहीं। हार जाऊं मैं? ऑस्कर क्या हो गया? पकड़ ले, खेलना है तो। बेटा अच्छा गुस्सा बॉल नहीं दूंगी अभी। खेल खेल, खेलना चाहता है ना सारा टाइम है। ऑस्कर लगी है मेरे को, लग गई मेरे को। प्यार से खेलना है, प्यार से। ऐसे ही नहीं करते होते। बेचारा प्यार से पकड़। चलो खेलो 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 खेलो। मैं भी क्यों खेलूं फिर? दांत लगेगा मुझे तेरा। प्यार से उसका मेरे को लग ना जाए, ठीक है? चल अब पकड़ ले। पहले पकड़ ले, ठीक से पकड़ ले, फिर आइए। चीटिंग नहीं करती मैं, ठीक है? पकड़ लिया? निकालूं?
दांत ना लगे मुझे, प्यार से खेलियो। मम्मा, हाँ उसका प्यार से दांत नहीं लगना चाहिए मुझे, बता रही मैं तुझे। ऑस्कर छोड़ दे। खींचो खींचो। ओ चीटर, जल्दी से ब्रेक लेकर के खींच ली पूरी अंदर। आई मम्मा, ऑस्कर मैं जीतने नहीं दूंगी। कितना चालाक है। अरे बाप रे, ये कहाँ फंसाता है, कहाँ फंसाता है। ऑस्कर मैं नहीं खेल सकती अब तू बहुत तेज हो गया है।